बैंगन का पकौड़ा, सीरियसली? ओ, बहुत भीड़ लग गई, कहाँ रखूँ मैं इसे? बैंगन का पकौड़ा, सीरियसली? वेल, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपने कभी आलू प्याज के पकौड़े खाए हैं तो आप यकीनन कहोगे कि हाँ यार, ये तो बड़े कॉमन से हैं। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपने कभी बैंगन का पकौड़ा, स्वीट कॉर्न का पकौड़ा, सोया चाप का पकौड़ा खाया है, तो आप ना पक्का कहोगे कि मैं पागल हो गई, क्योंकि भाई ये सारे पकौड़े कौन बनाता है। लेकिन नहीं, आज मैं दिल्ली के सरोजिनी नगर मार्केट में खानदानी पकौड़े वाले पे आई हूँ और ये ना आपको 10 से 16 अलग अलग वैरायटीज के पकौड़े देते हैं। अब इतने सारे तो मैं नहीं खा सकती, थोड़े से मेरी प्लेट पे हैं, क्या क्या है वो सब बताऊंगी, लेकिन एक बार पहले देख कर आओ कि ये बनते कैसे हैं। मेरी ये कलरफुल सी प्लेट आ गई है। मैं बताती हूँ मेरी प्लेट में क्या क्या है। ये है स्वीट कॉर्न का पकौड़ा, ये सोया चाप का पकौड़ा है, बैंगन का पकौड़ा, सोया स्टिक पकौड़ा, प्याज पकौड़ा, पनीर पकौड़ा। मेरी प्लेट तो एकदम सज गई है, बड़ी कलरफुल सी और टेम्पटिंग लग रही है। अब इसे खाते हैं। सबसे पहले जो मुझे सबसे अलग लगा था ना, वो वाला पकौड़ा खाएंगे, एंड दैट इज बैंगन का पकौड़ा। यार मेरी चटनी रह गई, मैं चटनी लेके आती हूँ, 1 मिनट रुको। हाँ, आलू बैंगन तो मुझे पसंद नहीं है, बट लेट्स सी। सबसे पहले इसकी फीलिंग देखो यार, मतलब फीलिंग तो क्या ही होगी, बैंगन ही है पूरा। नॉट बैड यार। स्वीट कॉर्न डिसअपॉइंट मी लिटिल, थोड़ा सा इसमें जूसीनेस होगी, क्रंचीनेस होगी, वो नहीं थी। तो स्वीट कॉर्न को ना पकौड़े में नहीं डालते, ऐसे ही नॉर्मल खाते, ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है। ये आलू टिक्की पकौड़ा है, ये आलू मटर दाल पकौड़ा है, ये प्याज मसाला है, ये गोभी पकौड़ा है, ये मिक्स वेज है, ये स्वीट कॉर्न है, ये बैंगन पकौड़ा है, ये पनीर पकौड़ा है और ये मिर्ची पकौड़ा है। यहाँ पकौड़ों की लगभग 16 आइटम हैं। इस समय कुछ आइटम कम बन रही हैं। पालक मेथी का पकौड़ा है, आलू का है, प्याज का है, गोभी का है, पनीर का है, ब्रेड पकौड़ा है, बैंगन पकौड़ा है, सोया चाप पकौड़ा है, सोया स्टिक पकौड़ा है, स्वीट कॉर्न पकौड़ा है। कुछ आइटम हाँ जी, सब मिल जाए, लगभग सब मिल जाए। अभी आलू पकौड़े और पनीर पकौड़े खा रहा हूँ। पनीर पकौड़ा, ब्रेड पकौड़ा। कैसा लगा, टेस्टी था? हाँ, सालों से, ये तो मैं जब स्टूडेंट था जब भी हम आया करते थे। ये अब खाते हैं इनका भी फेमस प्याज का पकौड़ा। इन्होंने ना अपने प्याज के पकौड़ों में प्याज को बारीक बिल्कुल नहीं काटा, एकदम मोटा मोटा बड़ा बड़ा स्लाइसेस उसके अंदर रखे हुए थे, जैसे एज इट इसका। उसी वजह से ना क्या क्रंचीनेस आई है, ओह मज़ा। तो मुझे सोया चाप बहुत पसंद है। अगर इसने मुझे स्वीट कॉर्न की तरह डिसअपॉइंट करा तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। सोया चाप ना फिर भी स्वीट कॉर्न से बेटर है थोड़ा सा। अमृतसर में इनके जैसे ही पकौड़े मिलते हैं तो उसी को देखकर हम लोग यहाँ आए, तो वैसा ही स्वाद है। अब हम खाते हैं ये सोया स्टिक पकौड़े। बॉस ये भी अल्टीमेट है। पनीर भी ना इनकी स्पेशलिटी है, प्याज इनकी स्पेशलिटी थी, अल्टीमेट निकली। बैंगन का मुझे बड़ा यम लगा। नाउ लेट्स ट्राई दिस पनीर वन। ये बहुत यम्मी है, इसने मेरा मूड अच्छा कर दिया। आई लव इट, गजब, 10 on 10। सो अब आ गया है शो को एंड करने का टाइम, यानी कि मेरे बचे हुए सारे पकौड़ों को फिनिश करने का टाइम। वेल, कुछ पकौड़ों ने मुझे बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया, लाइक स्वीट कॉर्न पकौड़ों ने, उसके साथ सोया चाप पकौड़ा बिल्कुल भी स्वाद नहीं था मतलब। लेकिन जिन पकौड़ों ने मुझे खुश किया वो सबसे टॉप पे आता है बैंगन का पकौड़ा। मुझे लगा था बहुत ही बकवास स्वाद होगा, लेकिन बॉस क्या अल्टीमेट स्वाद था। उसके अलावा प्याज के पकौड़े गजब, पनीर का पकौड़ा स्वाद, और ये स्टिक तो क्रंची थी ही थी। अब ना मैं सारे फिनिश करूँगी
आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको इन सारे पकौड़ों में से सबसे ज़्यादा टेम्पटिंग क्या लगा। एंड ऑल्सो इफ यू लाइक दिस वीडियो देन मेक श्योर टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कॉमेंट एंड येस ऑल्सो for more such videos please download ABP Live app and check out the ABP Uncut section. Bye bye, sayonara. ABP News आपको रखे आगे।